ये मशीन बेंगलोर से ट्रांसपोर्ट होके आया है। वहाँ पे सब कुछ चल रहा था बढ़िया से, यहाँ आने के बाद चला रहा है कस्टमर तो मशीन पटकने जैसा कर रहा है। मेरे से पहले 2 टेक्नीशियन विजिट किया था यहाँ पे, उन लोग को प्रॉब्लम ही नहीं समझ में आया तो कस्टमर हमको बुलाया। ढक्कन खोल दिए हैं, देख सकते हैं राइट साइड का स्प्रिंग लगा हुआ है, लेफ्ट साइड का स्प्रिंग ट्रांसपोर्टेशन में खुल गया। इसको फिट कर दिए। एक प्रेशर सेंसर का पाइप भी खुला था, इसको भी फिट कर दिए। कस्टमर को चला के दिखा दी। अब ये इधर उधर उछल कूद नहीं करेगा। अब मशीन परफेक्ट हो गया है।